दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि भारत के राजस्थान में मौजूद रेगिस्तानी इलाकों में जब बारिश नहीं होती तो वहाँ के लोग एक रिवाज करते हैं जिसमें एक बच्चे को मेंढक बनाया जाता है, जो इंद्रदेव को पुकार कर ये बताता है कि गांव में हर एक घड़ा सूखा पड़ा है और मेंढक बने उस बच्चे के नेतृत्व में बहुत सारे बच्चे मिलकर घर घर जाकर अनाज इकट्ठा करते हैं। इसके बाद इकट्ठा किए गए अनाज को सूखे तालाब के पास ले जाकर गुड़ के साथ पकाया जाता है और फिर इंद्रदेव को चढ़ाया जाता है और बाकी बचे प्रसाद को सारे बच्चों में बांट दिया जाता है। आप भारत के किस राज्य से हैं? कमेंट करके जरूर बताइए।